कोई भी रिंगटोन बजा के दिखा देते हैं। तो देख सकते हैं हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबको फिर से एक नए वीडियो में। तो आज हमारे पास आया है Realme का नार्जो 50 है, जो कि वाटर डैमेज के वजह से इसमें जो है रिंगर काम नहीं कर रहा है। जो स्पीकर है वो ये वाला स्पीकर जो है लाउड स्पीकर, इसमें ये काम नहीं कर रहा है। तो मैं आपको ये दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए कोई भी साउंड इसमें नहीं है, ठीक है। तो आज हम इस प्रॉब्लम का फॉल्ट फाइंडिंग करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताएं। तो चलिए काम को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि हमने इसमें पहले तो रिंगर चेक करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए, ये 0.12 12 और 13 में ये है। तो बीप बजना चाहिए, तो बीप मोड में मैं ले आता हूँ, आपको और आसानी होगा समझने में। तो ये देखिए, इसमें बीप बज रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब है हमारा रिंगर जो है वो सही है, ठीक है। ये वाला रिंगर जो है ये सही है। अभी हम इसमें क्या करेंगे, इसकी टिप्स पर जीआर लेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले तो हम इसको डायोड मोड पे कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा है ये देखिए, यहाँ पर है 35। तो मैं यहाँ पर जीआर लेते हैं। यहाँ पर है 35 और यहाँ पर है, सही से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है। तो देख सकते हैं यहाँ आकर भी चला जा रहा है। तो हम यहाँ पर बैटरी को निकाल देते हैं, ठीक है। तो बैटरी को निकाल के हम जीआर ले लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर है 34, यानी कि ये साइड जो है ये शॉर्ट है और ये साइड के जीआर भी लगभग शॉर्ट ही है, ठीक है। तो ये दोनों साइड जो है वो भी शॉर्ट है, लो जीआर आ रहा है। इसका मतलब ये दोनों ही शॉर्ट है। ये 65 और उसमें ये शॉर्ट ही बता दे। तो मैं बोर्ड को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये देखिए, ये यहाँ पर ऑडियो ऐसी है। तो हमने पहले जो है इसका शील्ड जो है वो रिमूव कर लिया था, और मैंने जब देखा कि इसमें प्रॉब्लम है ऑडियो ऐसी से, तो मैं सोचा कि आपके लिए एक वीडियो बनाया जाए, ठीक है। तो चलिए, यहाँ पर हम ऑडियो ऐसी की जो है वो पहले हम यहाँ पर निकालेंगे। तो मैं यहाँ पर आपको ये देखिए, ये दोनों जो है वो दोनों पे मैं आपको जीआर लेके फिर एक बार आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो 2 कॉइल होते हैं ऑडियो के लिए। तो यहाँ पर हम जीआर एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ देखिए 33, ठीक है। और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं 64, यानी कि ये दोनों शॉर्ट हो गया है। ये टोटल आईसी के जो 2 आउटपुट है वो दोनों के दोनों शॉर्ट हो गया है। तो चलिए हम इसको जो है निकालते हैं बाहर, आईसी को बोर्ड से, और उसके बाद हम चेक करेंगे कि प्रॉब्लम हमारा आईसी कितना डैमेज हुआ है। रिबल से हो सकता है या फिर हम इसको जो है नया बदल लेंगे, ठीक है। तो पहले हम आईसी को यहाँ से निकाल लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारा आईसी रेडी हो गया है निकालने के लिए थोड़ा। तो ये देखिए, ये हमने इसके आईसी को जो है वो निकाल लिया है। तो मैं अभी इसका जो है दिखाता हूँ, इसके मदरबोर्ड के जो पैड है उसके कंडीशन। तो ये देखिए, यहाँ पर एक जो बॉल है वो मिसिंग है। तो ये देखिए, मैं जूम करके भी दिखा देता हूँ, साफ करते हैं। और ये रहा, ये देखिए एक जो बॉल है वो बॉल यहाँ पर जल गया है, बिल्कुल भी इसमें नहीं है। तो इसको हम ये देखिए, इसको हम स्क्रैच कर लेंगे, एक बार देखते हैं।
निकलता है, हाँ इसके अंदर है, लेकिन ये जल गया है बिल्कुल ही। ठीक है, तो चलिए ये देखिए यहाँ पर पूरा साफ कर लेते हैं बॉल को, ताकि बाद में हमें दिक्कत ना हो। तो अभी हम इसमें जो है इसको मैं साफ कर लेता हूँ, इसके जो पैड है जितने भी शोल्डर लगा है वो सब साफ कर लेते हैं। तो देख सकते हैं बिल्कुल हमारा बोर्ड जो है वो साफ हो गया है। अभी हम आईसी के पास चलेंगे। ठीक है, तो पहले तो जीआर देखते हैं। तो ये जो इनपुट वाले दो पॉइंट होते हैं, ये वाला और ये वाला, ये दोनों में जीआर आपको दिखाई नहीं देगा, क्योंकि वो कैपेसिटर लगे होते हैं सीरीज में, इसलिए इसका जीआर जो है वो नहीं, मतलब शो नहीं करेगा। तो और जितने भी जीआर हैं वो सारे ले लेते हैं। तो यहाँ पर सारे जितने भी जीआर है वो ओके हैं। और ये भी पेज वाला भी देख लेते हैं यहाँ पर। इसका जो जीआर है ये बिल्कुल ओके है। तो चलिए हम आगे चलते हैं। इसमें जो है ये देखिए ये दोनों भी शॉर्ट अभी ये दोनों में हट गया है, दो आउटपुट दोनों में भी शॉर्ट हट गया है। इसका मतलब ये है कि हमारा जो आईसी था वो बिल्कुल ख़राब हो गया है। ठीक है, तो मैं एक बार आपको आईसी को भी दिखा देता हूँ, आईसी की कंडीशन क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो आईसी है ये देखिए इसका कंडीशन। तो जूम आउट थोड़ा करते हैं, तो ये देखिए इसका कंडीशन, ये बिल्कुल ही पूरा जल चुका है। साफ करते हैं, देखते हैं इसमें कुछ बचा है या नहीं। तो यहाँ पर एक बॉल तो पूरा मिसिंग है, पूरा बिल्कुल अच्छे से साफ करते हैं। ये देखिए यहाँ पर जो बॉल है वो मिसिंग है। तो देख सकते हैं यहाँ पर हमने इसको साफ कर लिया। अभी एक बॉल तो बिल्कुल पूरा नहीं है, और एक बॉल में जो है वो भी ब्लैक ब्लैक लगा है, वो भी लग रहा है कि प्रॉब्लम है। तो देखते हैं, थोड़ा जूम करके देख लेते हैं। ये देखिए ये वाला जो बॉल है ये बिल्कुल भी यहाँ पर नहीं है, पूरा जल गया है। और दूसरा वो कोने वाला जो बॉल है वो भी इसमें खराब हो गया है। तो थोड़ा स्क्रैच करके देख लेते हैं कि बनता है कि नहीं, यहाँ पर बन पाएगा। अगर बल्ब बन गया तो हमारा यही आईसी काम में लग जाएगा, नहीं बनेगा तो दूसरे वाला आईसी जो है वो लगा के हम नया वाला लगा लेंगे। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पर ये भी जल गया है। नहीं, ये दोनों यहाँ पर बॉल का कोई भी चांस नहीं है। तो ये आईसी की जो हम है यहाँ पर रिजेक्ट कर लेंगे। ठीक है, तो ये आईसी जो है वो बेकार हो गया है। तो चलिए हम इसमें दूसरा आईसी लगाते हैं और बोर्ड को हम देखेंगे कि हमारा प्रॉब्लम जो है वो ठीक है कि नहीं। तो ये हमारे पास दूसरी आईसी है, ये भी हमने कोई बोर्ड से निकाल के लगाया है। तो ऑडियो आईसी बहुत सारे कॉमन आते हैं। तो ये देखिए ये वाला आईसी ऐसा था, और हमने इसमें दूसरा आईसी जो है लगा लिया है। अभी हम मैं लगा के आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो आईसी है वो बिल्कुल लग गया है यहाँ पर। ठीक है, तो मैं आपको इसके आउटपुट का जो जीआर है वो लेके आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये 530 के आसपास है, और दूसरी तरफ भी सेम आ गया है। ठीक है,
तो दोनों GR जो है वो सही हो गया है। तो चलिए हम चेक करते हैं इसको कि हमारा प्रॉब्लम जो था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो ये देखिए दूसरा जितना भी GR है वो सब ले लेंगे और उसके बाद चेक करेंगे। जितने भी सारे GR हैं सारे हमारे यहाँ पर ओके हैं, ठीक है। तो प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाना चाहिए। तो चलिए इसको क्लीन करते हैं बोर्ड को, और क्लीन करके हम टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारा बोर्ड जो है वो क्लीन हो गया है। तो दोस्तों जैसा कि हमारा यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो है हमारा ऑडियो आईसी है वो हमने चेंज कर लिया है। तो ऑडियो आईसी बिल्कुल ही ख़राब हो गया था, 2 बॉल उसके जो है वो बिल्कुल जल गए थे, तो उसकी वजह से जो है ये प्रॉब्लम आ रहा था। तो हमने सारा कुछ GR भी ले लिया, सब कुछ सही है। तो अभी हम इसमें बोर्ड में डालते हैं और देखते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं, ठीक है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो लगाते हैं और बोर्ड को ऑन करते हैं। तो देखिए बोर्ड हमारा ऑन तो हो गया, लेकिन अभी हम वही वाला रिंगर, आप देख सकते हैं वही वाला रिंगर हम लगाएंगे और देखते हैं कि हमारा जो रिंगर का प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं, ठीक है। थोड़ा लाइट में बंद कर देता हूँ यहाँ से, चलो ये वाला बंद कर देते हैं, ठीक है। तो ऑन होने देते हैं बोर्ड को और देखते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम था रिंगर का वो सॉल्व हुआ कि नहीं। तो देख सकते हैं इसका जो है साउंड आने लगा है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखिए तो हमारा साउंड जो है वो ठीक हो गया, सही हो गया। मैं आपको एक बार इसका एक कोई भी रिंगटोन बजा के दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताएं, और ऐसे ऐसे नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एक लाइक करके जाइए। तो मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।